Yes, so I hopefully everything is good. Okay. So, yes, it's started. Okay. So, by the now there was a special demand. Okay. Special demand was from Jyoti. Jyoti Bangar. Okay. She was saying that please provide physics optional in English. Okay. So for students like her, I will provide the physics optional in English. Okay. So physics optional, this lecture is going to be trilingual. Okay. Now this physics optional lecture from lecture 3 onwards, this is paper 2 lecture 3. Okay. This is paper 2 physics optional UPSC paper 2 lecture 3. Okay. And this is going to be trilingual. Trilingual. Because many people have problem in a single language. Okay. So I am going to provide the first part in English. Okay. So first part is going to be in English. When the English part is over, those who wanted the lecture in English can leave the video, or else they can continue also, no problem. Then it will be in English. Second part will be in Hindi explanation, and then the third part, the explanation is going to be in Marathi. Okay. So for different kind of student, I am going to keep the demand of all of you. Okay. So let's start the video. Okay. So momentum of a photon, we had learnt up to here that the energy is equal to this formula we had learnt. Okay. What was the formula? Formula was for the energy of a photon. Okay. So energy of a photon, the formula we had derived in the previous class. And if you haven't watched the previous class, then just click on the link in the description. There is a whole playlist available. Okay. Right from the first lecture. Okay. So from first lecture, only two lectures have been done of this paper 2. So this is the third lecture basically. Okay. So this was the energy expression which we had derived. The first two lecture have been done in English, okay? So don't be worried, okay? They have been done in English, and if someone amongst you is from Northeast or South India, then they have a lot of problem in Hindi, okay? So I understand this very well, but you will have to wait because I didn't knew this. Even I didn't knew this that I will have to make the English trilingual lecture trilingual. After so many demands, around 83 subscriber I have got till now. Okay, so among them, five people are there who want different languages. So that's why I have to keep it trilingual. Okay, so energy is given as like this. Okay, so now up to here we had done in the previous class. Okay, up to here it is completed in lecture 2. Okay, completed. Now. Momentum of a photon. Momentum of a photon, we will go towards this. Okay. Momentum of a photon. Now, I had already told you in the previous classes that Newtonian mechanics clearly states. What does Newtonian mechanics tell? Newtonian mechanics clearly says that P equal to mv. This is according to Newtonian mechanics. Okay. Newtonian mechanics accordingly says that P vector equal to mv vector. Now you know this very well that mass of a photon is zero. Okay. Rest mass of a photon is what is rest mass of a photon? It is zero. Okay. Rest mass of photon is zero. Now, as rest mass of the photon is zero, you only tell me, according to this formula, if the Newton's formula is applied, then always the momentum is going to be come out to be equal to zero. Okay. Momentum will always come out to be equal to zero according to Newtonian formula. Okay. But this is not correct because we know this very well that Einstein had told. Einstein had clearly told this. Einstein had clearly told this that if a particle has mass equal to zero, it does not mean that it will not have momentum. Momentum may be on account of energy also. Okay.
So if a particle has energy, then it can have momentum. Okay. So it's not necessary that m equal to 0 implies that momentum is 0. Okay. So Einstein had proved this clearly. ठीक है ना? Okay. So that's why we need to modify our thought. Okay. So according to Newtonian mechanics, I will write the explanation now. According, this is AC according to Newtonian mechanics. According to Newtonian mechanics, momentum of a photon should be zero. Okay. Momentum of a photon should be zero. According to Newtonian mechanics, momentum of a photon should be zero. Why? Because P equal to mv, you will put m equal to zero and it is going to be zero only. Okay, momentum is P equal to mv, so m equal to zero, so always P is going to be equal to zero according to Newtonian mechanics. Okay, as it is massless. Okay. So according to Einstein's, but according to Einstein's special relativity, according to Einstein's special relativity, it will have momentum as it has energy, right? So Einstein's special relativity told this clearly, that it will have momentum as it has energy. Okay, so what is the formula according to Einstein? According to Albert Einstein, the formula of momentum is related, energy and momentum are related in this way. Okay, according to Albert Einstein, p square c square plus m naught square, okay, c to the power 4. Okay, this is m naught, by the way. Okay, so this is m naught. Okay, so this is m naught square c to the power 4. Okay, now as m naught, now someone will say that why don't you also know the language Urdu, so why don't you provide the lecture in that language. Okay, someone will say this also now. Okay, please provide lecture in this language also. Now you only tell me, English is very similar to this. Okay, English is very similar to this. So a person knowing this language can obviously speak Hindi also, because what is this language basically? It is Hindi plus Persian. Okay, so it is this language. So what's the difference? Okay, so don't make me mad. Okay, it will be too much for me to put the language in lectures in quadrilingual manner. Okay, so quadrilingual is not at all possible for me, only trilingual is possible for me. Okay, so don't be like that. Okay, so m not equal to zero, so you will put here, so it will be e square equal to p square c square. Okay, okay, so m not equal to zero, why? Because rest mass of a photon is zero. Okay, so e square equal to p square c square, so pc will be equal to your e. Okay, now from here p will be equal to, for a photon, what is the momentum of a photon? E by c. Okay, so E by c is the momentum of the photon. Now Albert Einstein told this. Okay, so momentum of a photon is E by c, energy upon speed of photon. Speed of photon means speed of light. Okay, now we know this very well, that in the previous slide we had seen that p equal to E by c. Now E equal to hc by lambda. Okay, now hc by lambda equal to E, so p, we know this very well, that p equal to E by c for a photon. So we will substitute this value over here. Okay, this value will be substituted here, and after you substitute this value over here,
then you will get 1 upon c, okay, and then this c and c will cancel out eventually, okay, and you will, what you will get is h by lambda, okay. So you got h by lambda, so p equal to h by lambda is the formula you got. And now we know this very well, that h is equal to 2 pi h cut, okay, we know this very well, okay. So h equal to 2 pi h cut, so accordingly you will get 2 pi h cut divided by lambda, okay. So equal to h cut k, okay. So this is the thing which you got. So now in vector form, the thing is that the formula, this formula, which p equal to h by lambda, okay, this cannot be written in the vector form, okay, because when you will write, see, p equal to h by lambda, the formula is like this. In this formula, you, whenever you convert it into the vector symbol, then you will have to put an n cap vector over here, okay, in order to specify the direction. Without this n cap vector, you cannot write this formula. If you want this formula in vector form, then you will have to put n cap vector, okay, okay, got it. If you want to write this formula in vector form, then you have to put n cap vector in this direction, okay, in this direction, in the p momentum direction, you will have to put an n cap vector over here, okay. And if you put an n cap vector over here, you only tell me what will happen if n cap vector is not put. If it is not put, then obviously we cannot convert this h upon lambda vector like that, we cannot write, okay. Nothing like of that sort is possible at all, theek hai na? So nothing of that kind is possible. So that's why the formula p equal to h cut k, okay, p equal to h cut k, this formula is convenient to write in the vector form. So in the vector form we write it like this, okay, h cut k vector, okay. So this is in vector form, okay. So this is in vector form. Now this formula you have to keep in mind, all these formulas you have to keep in mind, p equal to h by lambda, p equal to h cut k, okay, in vector form this is. So the advantage of this formula, okay, what is the advantage of this formula, p equal to h cut k, the main advantage of this formula is that you can write this formula even without putting n cap vector, okay. Even without putting n cap vector, you can write this formula directly in vector form, okay. Directly in vector form, you can write it without putting the n cap vector, okay. In the formula p equal to h by lambda, it was not possible to write it without n cap vector. Without n cap vector, it was not possible to write it, okay. But in this form, it is even possible to write it without the help of n cap vector, okay. This is nothing over here, okay. Okay, so p equal to h cut k, okay. So where, what is this k basically? This k is nothing but your 2 pi by lambda, okay. This p vector, k vector is nothing but your 2 pi by lambda n cap. You will learn this in the paper 1. You will learn this in paper 1, okay, and this is called as wave vector. What is this wave vector, what is its visualization, okay, what is this wave vector and what is its visualization, basically that is the part of paper 1. So you will learn over there, okay, when I will put the paper 1 video in trilingual format, you will get to know this over there. Okay, got it. So now we will go on towards the next topic, energy of a harmonic oscillator. Okay, energy of a harmonic oscillator. So energy of a harmonic oscillator, you will get to know this. So what is this harmonic oscillator in the black body radiation concept, okay, in the black body radiation concept which you will learn in the paper 1.
there are harmonic oscillators in the black body, okay, which emit the energy in the form of wave packets, okay. So over here I won't go into what is this harmonic oscillator. This is also part of paper 1 basically, okay. Whatever things are required in quantum mechanics, I am going to cover that only right now, okay. So paper 1, in paper 1 we are going to learn that. So quantum of energy according to Max Planck, okay, quantum of energy equal to h mu, okay. This is the quantum of energy, okay. Now energy of a harmonic oscillator is an integral multiple of energy of an harmonic oscillator is an integral multiple of h mu, okay. This is energy of an harmonic oscillator, energy of a harmonic oscillator, okay, of a harmonic oscillator, okay. So this is the thing, and n equal to 0 1 2 3, okay. So integral multiple of h mu, okay. So energy will be released in the form of integral multiple of h mu always, okay. So the energies will be like this: 0 h mu means 0, 1 h mu, 2 h mu, 3 h mu, 4 h mu, 5 h mu, like that. So energy of the kind 4.5, suppose if someone says that I have the energy of the wave is 4.5 h mu, okay, someone says like that, okay, someone says that energy is 4.5 h mu, so such an energy is not at all possible according to Max Planck, okay. According to Max Planck, this is the formula, and energy is quantized, okay. Energy is quantized means one quanta of energy will be h mu, okay, one quanta will be h mu, and if I have one quanta, then it will be h mu. If I have two quantas, then it will be 2 h mu. If I have three quantas, then it will be 3 h mu, and like that, okay. If I have n quanta, it will be n h mu. If I have n plus one quanta, it will be n plus one h mu, like that. So it will be integral multiple. N is an integer over here, okay, n is an integer over here. And never write in exam, do not apply your maths, okay. That some people, what they do, they write that integral multiples. They don't write integral multiples, okay. They write that it is natural number. Not even natural number, they say that whole number multiple, because in pure maths what happens is that natural numbers are defined like this, okay. Natural numbers are defined like this, that they are 1, 2, 3 and so on, okay. Integers are defined like this, that they are from minus 2, minus 1, 0, 1, 2 and so on, okay. And whole numbers are defined like this, okay. 0, 1, 2, 3, 4, etc., okay. So the people who are from maths background, what they apply maths in physics, okay. And in the books it is written that it is integral multiple of h mu. In the books what is written? Integral multiple it is written. So they say that it is wrong, it should be whole number multiple of h mu, because the values are negative values are not allowed. So it should be whole number multiple of h mu. They say like that, okay. They are applying basically 9th standard, 10th standard concept, okay. So let me tell you, this is not maths optional, okay. This is physics optional. So even if you write integral multiples, you are going to get marks. If you write whole number multiples, then the examiner is not so knowledgeable person, okay. He will cut your marks. What is this whole number, he will say, okay. So don't be so silly, okay. Don't apply this concept, okay. JE time concept don't apply over here, okay. So you should only write that it is integral multiple.
बिकॉज फॉर अ फिजिक्स पर्सन, एमएससी फिजिक्स पर्सन, दीज आर इंटीजर्स ओनली. ओके, ही डज नॉट नो द बाल्की खाल. ओके, ही डज नॉट नो दैट दैट इट इज नेचुरल नंबर, इंटीजर, होल नंबर. ही डज नॉट नो द डिफरेंस बिटवीन द दोस. सो यू हैव टू ओनली राइट इंटीग्रल मल्टीपल्स. डोंट एवर राइट होल नंबर मल्टीपल्स, बिकॉज आई हैड माई सेल्फ परफॉर्म दिस मिस्टेक इन फिजिक्स ऑप्शनल एग्जाम इन माई अटेम्प्ट, एंड माई अटेम्प्ट वॉज वेस्टेड बिकॉज ऑफ इट. ओके, सो सच मिस्टेक्स डोंट डू. ओके, अवॉइड सच मिस्टेक्स. ओके, नाउ नाउ सो ई नॉट ई एन इज इक्वल टू एन एच म्यू. सो ऑब्वियसली ई नॉट विल बी इक्वल टू जीरो. ओके, ई वन विल बी इक्वल टू एच म्यू. ओके, ई टू विल बी इक्वल टू 2h mu. Okay, e3 will be equal to 3h mu. Okay, and so on and so forth. Okay, so this is quite obvious. You will put various values of n. Okay, so this is the thing. Now energy is quantized. Okay, see over here. Okay, energy is quantized. Energy is quantized. This is the principle that which Max Planck gave. But according to modern quantum physics, okay. But just write a note over here. Okay, note. According to modern quantum physics, according to modern quantum physics, this formula is not valid. NH mu formula is wrong. Okay, according to modern quantum physics, the formula should be E n equal to n plus half h mu. Okay, the formula should be like this. According to modern quantum physics, okay, the formula should be like this. Okay, where n equal to 0, 1, 2. Okay, for this formula, I am saying n equal to 0 means integral values. Okay, integral values, and write integral values only in the integral multiples only in the exam. Okay, this is basically integral half multiples. Okay, half integer multiples. ठीक है ना? Why half integer multiples? Because you will put various values. You will get if you put n equal to 0, you will get half h mu. If you put n equal to 1, you will get 1.5 h mu. Okay, 1.5 h mu. I mean, if you put n equal to 2, you will get 2.5 h mu, right? So this will be according to modern quantum physics. Okay, so half integral multiples, it is called as half integral multiples. Okay, so this is according to modern physics, modern quantum theory. And nh mu, e equal to nh mu, this is according to Max Planck. This is basically old quantum theory. Okay, this is basically old quantum theory, E n equal to nh mu. Okay, so what is the conclusion of all of this discussion? Conclusion is energy is emitted and absorbed in quanta by black body. Okay, energy is emitted and absorbed in quanta by black body. This is the concept. Okay, so now the English version is over. Okay, English version is over here. Now comes the Hinglish. Okay, now it's turn for Hindi people. Okay, so whosoever was demanding in Hindi, now you can listen in Hindi also. Okay, तो हमने देख लिया था कि इनकी डिमांड पे जो है ये चल रहा है. तो अभी अभी इनकी डिमांड पूरी करेंगे जो ये वाले लोग हैं, ठीक है ना?
तो इनकी डिमांड पूरी करने के लिए हमने यहाँ तक पढ़ लिया था कि ई का वैल्यू जो है इसके बराबर होता है करके, ठीक है ना। ई का वैल्यू जो है 12,400 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एंगस्ट्रॉम डिवाइडेड बाय लैम्डा। ओके, सो यहाँ तक के हमने पढ़ लिया था पिछले क्लास में, ठीक है ना। तो अब देखते हैं मोमेंटम ऑफ ए फोटोन क्या होता है। तो जो नया जो क्वांटम मैकेनिक्स है वो तो नई चीज़ है, उसके पहले क्या चल रहा था, न्यूटोनियन मैकेनिक्स चल रहा था, ठीक है ना। तो न्यूटोनियन मैकेनिक्स के अकॉर्डिंग अगर देखोगे तो न्यूटोनियन मैकेनिक्स कहता है कि मासलेस पार्टिकल ही पॉसिबल नहीं है, पहली बात तो ये कहता है न्यूटोनियन मैकेनिक्स, ठीक है ना। तो न्यूटोनियन मैकेनिक्स के अकॉर्डिंग अगर मासलेस पार्टिकल ही पॉसिबल नहीं है तो पी इक्वल टू एम बी फॉर्मूला लगा रहा था वो, ठीक है ना। लेकिन जो मोमेंटम ऑफ अ फोटोन का फॉर्मूला जब हम क्वांटम थ्योरी पे आ जाते हैं तो फोटोन जैसी भी एक चीज़ होती है जो कि मासलेस होती है। ओके, सो मासलेस होती है वो, तो ऑब्वियस सी बात है कि पी इक्वल टू एम बी नहीं लगा सकते उस पर, क्योंकि पी इक्वल टू एम बी लगाएंगे तो एम इक्वल टू जीरो आएगा। देखो नेक्स्ट स्लाइड पे, ठीक है ना। पी इक्वल टू एम बी लगाओगे अगर तो एम इक्वल टू जीरो डालोगे तो हमेशा ही मोमेंटम जीरो निकल के आने वाला है, ठीक है ना। तो रेस्ट मास ऑफ फोटोन तो जीरो के बराबर होता है, तो पी इक्वल टू एम बी में डालोगे तो पी इक्वल टू तो हमेशा ही जीरो निकल के आएगा फिर। पर ये तो गलत बात है, आइंस्टाइन ने पहले ही बताया था कि एनर्जी के कारण भी मोमेंटम हो सकता है, केवल मास के कारण ही मोमेंटम नहीं होता, एनर्जी के कारण भी मोमेंटम हो सकता है, ठीक है ना। आइंस्टाइन ने बताया था कि केवल मास के कारण ही मोमेंटम नहीं होता, एनर्जी के कारण भी मोमेंटम हो सकता है, ये आइंस्टाइन ने बताया था, ठीक है ना। तो अकॉर्डिंग टू आइंस्टाइन स्पेशल रिलेटिविटी इट विल हैव मोमेंटम एज इट हैज एनर्जी, राइट। सो आइंस्टाइन की स्पेशल रिलेटिविटी के हिसाब से मोमेंटम होगा एज इट हैज एनर्जी, ठीक है ना। सो लेट्स मूव ऑन टुवर्ड्स अवर नेक्स्ट स्लाइड। ओके, सो अकॉर्डिंग टू दिस मॉडर्न थ्योरी ई स्क्वायर इक्वल टू पी स्क्वायर सी स्क्वायर प्लस एम नॉट स्क्वायर सी टू द पावर 4, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा फॉर्मूला जो है एनर्जी का, ठीक है। तो एम नॉट का वैल्यू जीरो डालोगे तो ई स्क्वायर इक्वल टू पी स्क्वायर सी स्क्वायर। फोटोन के लिए एम नॉट जीरो होगा, ऑब्वियस सी बात है फोटोन के लिए एम नॉट जीरो होगा, राइट। क्यों एम नॉट जीरो होगा भाई फोटोन के लिए, क्योंकि रेस्ट मास फोटोन का जीरो होता है, ठीक है ना। तो ये फॉर्मूला आइंस्टाइन का दिया हुआ है, ये पी इक्वल टू एम बी से बहुत अलग फॉर्मूला है, ठीक है ना। तो ई स्क्वायर किसके इक्वल हो जाएगा, पी स्क्वायर सी स्क्वायर के इक्वल हो जाएगा। तो पी सी किसके इक्वल हो जाएगा, ई के इक्वल हो जाएगा। तो पी किसके इक्वल हो जाएगा, ई बाई सी के इक्वल हो जाएगा, राइट। सो पी अगर ई बाई सी के इक्वल हो गया तो मुझे बताना कि ये तो मोमेंटम का हो गया फॉर्मूला, ठीक है। तो यहाँ पे न्यूटन का ये भी ड्रॉबैक है कि वो मोमेंटम ऑफ फोटोन हमेशा जीरो ही बताता है न्यूटन का फॉर्मूला, और न्यूटन का तो ऐसा था कि मासलेस पार्टिकल ही पॉसिबल नहीं है, ऐसा कहता था न्यूटन, लेकिन ऐसी बात है नहीं, ठीक है। मासलेस पार्टिकल इज पॉसिबल बट दिस मासलेस पार्टिकल इज नॉट द वन विच वी कैन टच, ठीक है ना। ऐसा पार्टिकल नहीं है वो जिसको टच कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, जैसे जो हमारे डेली लाइफ में दिखने वाले जो पार्टिकल होते हैं उसको टच कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, न्यूटन वाले पार्टिकल, वैसा पार्टिकल नहीं है ये। ये लाइट का एनर्जी बंडल वाला पार्टिकल है, ठीक है ना। सो ई इक्वल टू एच सी बाय लैम्डा, देन दिस इज द थिंग, ठीक है। तो पी इक्वल टू ई बाय सी आ जाएगा, ई के जगह पे ये पुट करोगे, ठीक है, ई के जगह पे ये पुट करोगे, फिर एच सी बाय लैम्डा, सी और सी कैंसिल हो जाएंगे। ये सारे डेरिवेशन भी पूछे हुए हैं एग्जाम में प्रीवियस ईयर में, ठीक है ना। पी इक्वल टू एच बाय लैम्डा प्रूव करो, पी इक्वल टू एच कट के प्रूव करो, ये सारा भी पूछा हुआ है, ठीक है ना। तो यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हो आराम से कि बहुत आसान प्रूफ है, एच इक्वल टू एच टू पा एच कट होता है, तो पी इक्वल टू एच बाय लैम्डा में एच की जगह पे ये पुट कर दोगे तो टू पा एच कट बाय लैम्डा आएगा, ठीक है ना। और टू पा बाय लैम्डा किसके इक्वल होगा, के इक्वल होगा, वेव वेक्टर के इक्वल होगा, तो पी इक्वल टू एच कट के आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये वाले फॉर्मूले का ड्रॉबैक ये है कि इसको वेक्टर फॉर्म में लिखने के लिए एन कैप की जरूरत पड़ती है, ठीक है ना। इसको अगर वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो एन कैप नाम के एक डायरेक्शनल वेक्टर की जरूरत पड़ती है, जो कि यूनिट वेक्टर होता है उस डायरेक्शन में, पी के डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर होता है, उसकी जरूरत पड़ती है ये वाले फॉर्मूला में, ठीक है ना। लेकिन ये वाला जो फॉर्मूला है, ये वाला, ये ऐसा फॉर्मूला है जो विदाउट एन कैप, विदाउट एन कैप भी लिखा जा सकता है, ठीक है ना। तो पी इक्वल टू एच कट के, एच कट के यानी कि पी वेक्टर इक्वल टू एच कट के वेक्टर, यहाँ पे जो के है ये वेव वेक्टर है, ओके ना। टू पाई बाय लैम्डा एन कैप, सो दिस इज बेसिकली वेव वेक्टर, ओके।
सो होपफुली दिस ये वाले स्लाइड जो है कवर हो गए, ठीक है। सो होपफुली ये स्लाइड्स हो गए कवर, ठीक है। यहाँ तक का तो कुछ छूटा नहीं है, ठीक है ना। तो रेस्ट मास ऑफ अ फोटोन, ठीक है, ठीक है, ये सारे कवर हो गए, ठीक है ना। फिर एनर्जी ऑफ अ हार्मोनिक ऑसिलेटर, तो ब्लैक बॉडी रेडिएशन है, ठीक है, ब्लैक बॉडी रेडिएशन है जो पेपर वन में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो वहाँ पे हार्मोनिक ऑसिलेटर आएगा, हार्मोनिक ऑसिलेटर जो है ब्लैक बॉडी रेडिएशन, मतलब ब्लैक बॉडी में हार्मोनिक ऑसिलेटर होता है, ठीक है, उस वो जो है क्वांटा के रूप में लाइट को एमिट करता है, ठीक है। सो क्वांटम ऑफ एनर्जी मैक्स प्लैंक के हिसाब से जो है एनर्जी जो है क्वांटा के रूप में निकलती है, एच म्यू, एच म्यू के क्वांटम के रूप में, मतलब इतने इतने के फोटोन निकलेंगे, ठीक है, इतने इतने एनर्जी के फोटोन निकलेंगे। एक जीरो फोटोन निकलेगा तो जीरो होगी एनर्जी, एक क्वांटा निकलेगा, एक क्वांटा निकलेगा तो वन एच म्यू होगी, वन एच म्यू बोले तो एच म्यू। फिर दो क्वांटा निकलेंगे तो टू एच म्यू, थ्री क्वांटा निकलेंगे तो थ्री एच म्यू। ये एनर्जी ऑफ अ हार्मोनिक ऑसिलेटर होगा ब्लैक बॉडी का, ठीक है ना, जो प्लैंक ने दिया था ये फॉर्मूला। लेकिन आईसी वाली जो एनर्जी है वो पॉसिबल नहीं है, 4.5 एच म्यू, ऐसी ऐसी एनर्जी पॉसिबल नहीं है मैक्स प्लैंक के हिसाब से, ठीक है ना। या फिर 4.3 एच म्यू, ऐसी एनर्जी पॉसिबल नहीं है मैक्स प्लैंक के हिसाब से, ठीक है ना। लेकिन बाद में पता चलता है, हाँ, तो यहाँ पे ये प्योर मैथ्स मत लगा के आना, ठीक है ना। यहाँ पे कुछ बच्चे क्या बोलते हैं कि यहाँ एन एच म्यू है, ये देखो सर यहाँ पे इंटीजर नहीं है, ये होल नंबर है बोलते। वो क्या, वो किसके हिसाब से बोल रहे हैं कि होल नंबर 0, 1, 2, 3, 4 होते हैं, इंटीजर जो है निगेटिव भी होते हैं, पॉजिटिव भी होते हैं, जीरो भी होते हैं, नेचुरल नंबर 1, 2, 3, 4 होते हैं, ठीक है। तो ये प्योर मैथ्स वाली बात हो गई, ठीक है ना। लेकिन जो आपका फिजिक्स का एमएससी किया हुआ जो प्रोफेसर बैठा होगा उसको ये बात पता ही नहीं होगी कि इंटीजर में और होल नंबर में क्या फर्क होता है। तो होल नंबर मल्टीपल लिखोगे ना तो मार्क काट देगा उल्टा वो, मेरे साथ ये हुआ था, पर्सनली बता रहा हूँ। मैं एग्जाम में होल नंबर मल्टीपल लिख के आया था इंस्टेड ऑफ इंटीग्रल मल्टीपल, ठीक है ना, तो मेरे साथ ये हुआ था, ठीक है, तो मेरे मार्क उल्टा कट गए थे, ठीक है। तो ई एन इक्वल टू एन एच म्यू है, ठीक है ना। चुपचाप इंटीग्रल मल्टीपल लिखो, इसको होल नंबर मल्टीपल मत लिखना भूल से भी, ठीक है ना। ये चीज ध्यान रख लेना, ठीक है ना, क्योंकि तुम मैथ्स ऑप्शनल के लिए नहीं बैठे हो, फिजिक्स ऑप्शनल के लिए बैठे हो, ठीक है ना, ठीक है। सो दिस इज द थिंग, ठीक है। तो यहाँ से ये पी इक्वल टू एच एच बाय लैम्बडा है, इसमें एन कैप वेक्टर की जरूरत पड़ती है, ये बताया था मैंने, पी वेक्टर इक्वल टू एच बाय लैम्बडा एन कैप, ठीक है। तो मोमेंटम वेक्टर जो है एच बाय लैम्बडा एन कैप के बराबर होता है, ठीक है, जहाँ एन कैप जो है यूनिट वेक्टर है पी के डायरेक्शन में, पी वेक्टर के डायरेक्शन में, ठीक है। फिर ई एन इक्वल टू एन एच म्यू ई नॉट, ये सब आए तो एनर्जी जो है क्वांटाइज्ड है पता चला। लेकिन बाद में ये पता चलता है धीरे से कि ये जो फॉर्मूला है ई एन इक्वल टू एन एच म्यू, ठीक है, दिस इज नॉट वैलिड, ठीक है ना। एन एन क्वांटा का एनर्जी एन एच म्यू के बराबर होगा, ये फॉर्मूला वैलिड नहीं है, मॉडर्न फिजिक्स बताता है ये फॉर्मूला रॉन्ग हो जाता है मॉडर्न फिजिक्स के अकॉर्डिंग। मॉडर्न मॉडर्न जो क्वांटम थ्योरी है, मॉडर्न क्वांटम थ्योरी कहती है कि एन प्लस हाफ एच म्यू ये होता है क्वांटाइजेशन, एन एच म्यू नहीं होता, एन प्लस हाफ एच म्यू होता है फॉर्मूला क्वांटाइजेशन का, ये मॉडर्न क्वांटम फिजिक्स की थ्योरी बताती है, ठीक है ना। सो हाफ इंटीजर के रूप में निकलेगा यहाँ से एन इक्वल टू जीरो, हाफ हाफ इंटीग्रल मल्टीपल बोलते हैं उसको, ठीक है ना। एन प्लस हाफ एच म्यू मतलब हाफ इंटीग्रल मल्टीपल, क्योंकि एन इक्वल टू जीरो डालोगे हाफ आएगा, एन इक्वल टू वन डालोगे 3/2 आएगा, ठीक है। एन इक्वल टू वन डालोगे तो 1+2 यानी कि 3/2, राइट। एन इक्वल टू टू डालोगे तो 5/2 आएगा, एन प्लस थ्री डालोगे तो 7/2 आएगा, राइट। सो दिस विल बी इंटीग्रल मल्टीपल्स, हाफ इंटीग्रल मल्टीपल्स, ठीक है ना। सो दिस इज द थिंग, ठीक है। सो ये मॉडर्न फिजिक्स के, मॉडर्न क्वांटम थ्योरी के अकॉर्डिंग है, ठीक है ना। सो ये है असली फॉर्मूला मैक्स प्लैंक का, जो है ये ओल्ड क्वांटम थ्योरी है, ठीक है। सो एनर्जी इज एमिटेड एंड एब्जॉर्ब इन क्वांटा बाय ब्लैक बॉडी, ये इसका कंक्लूजन निकलता है। सो यहाँ से अभी हिंदी वर्जन भी खत्म हो गया, ठीक है। अब आता है मराठी वर्जन, ठीक है, अब आता है मराठी वर्जन। ईचा वैल्यू हा वैल्यू आपन फाइंड आउट केला होता मागच्या क्लासमध्ये,
ठीक आहे, तर 12,400 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एमस्ट्रॉम डिवाइडेड बाय लैम्डा इन एमस्ट्रॉम, ओके इथपर्यंत मागच्या क्लासमध्ये आपण केलं होतं, ठीक आहे, कवर केलं होतं. आता मोमेंटम ऑफ अ फोटॉनचं कसं आहे की जी न्यूटनची थेअरी आहे ती काय म्हणते की मोमेंटम ऑफ अ फोटॉन शुड बी झिरो, ठीक आहे. कशाला म्हणते असं ती, कारण की ती न्यूटनची जी थेअरी आहे ती फॉर्म्युला देते पी इक्वल टू एम व्ही, ठीक आहे. तर जर एम इक्वल टू झिरो टाकाल तर नेहमी पी इक्वल टू झिरोच येणार आहे, ठीक आहे ना. आता पी इक्वल टू झिरोच जर येणार आहे नेहमी तर ऑब्वियस गोष्ट आहे की दिस इज रॉंग, ठीक आहे. कारण की आइन्स्टाईननी सांगितलं होतं की एनर्जी असली तरीही मोमेंटम असू शकते, ठीक आहे. तर ही नेसेसरी कंडिशन नाही आहे की मास असायला पाहिजे, ठीक आहे. एनर्जी असली तरी मोमेंटम असू शकते पार्टिकलमध्ये, ठीक आहे ना. सो न्यूटनच्या मते नेहमी मास असायला पाहिजे मोमेंटमकरिता, आणि क्वांटम फिजिक्स आणि आइन्स्टाईनच्या मते एनर्जी असायला पाहिजे मोमेंटमकरिता, ठीक आहे. सो अकॉर्डिंग टू आइन्स्टाईन स्पेशल रिलेटिव्हिटी इट विल हॅव मोमेंटम ॲज इट हॅज एनर्जी, ठीक आहे. सो दिस इज द थिंग, ठीक आहे. सो हा फॉर्म्युला एल्बर्ट आइन्स्टाईननी दिला होता, ई स्क्वेअर इक्वल टू पी स्क्वेअर सी स्क्वेअर प्लस एम नॉट स्क्वेअर सी टू द पॉवर 4, ठीक आहे. हा फॉर्म्युला दिला होता, ठीक आहे. सो एम नॉटच्या व्हॅल्यू इकडे झिरो टाकल्यावरही ईच्या व्हॅल्यू झिरो नाही येणार आहे, ठीक आहे. एम नॉटच्या व्हॅल्यू झिरो टाकला तर ई स्क्वेअर इक्वल टू पी स्क्वेअर सी स्क्वेअर येते, आणि पी सी इक्वल टू ई येते मग, आणि पी इक्वल टू ई बाय सी येते. आणि हा फॉर्म्युला तुम्हाला लक्षात ठेवायचा आहे, ठीक आहे. तुम्ही तिकडे एक्झाममध्ये नाही करू शकत डिराईव्ह, ठीक आहे ना. सो पी इक्वल टू ई बाय सी तुम्हाला नेहमी लक्षात ठेवायचं आहे, ठीक आहे. नाव ई इक्वल टू एच सी बाय लॅम्बडा देन पी इक्वल टू ई बाय सी, ठीक आहे. इकडे ईच्या व्हॅल्यू एच सी बाय लॅम्बडा टाकाल तर सी आणि सी कपून जातील, ठीक आहे. हे कपून जातील आणि एच बाय लॅम्बडा वाचेल, ठीक आहे. सो मोमेंटमचा फॉर्म्युला काय येईल, एच बाय लॅम्बडा येईल. आणि हे सगळे जे लिहिलेले आहे ना इकडे, हे सगळे विचारलेले आहेत तुम्हाला, ठीक आहे. प्रिव्हियस इयर क्वेश्चन तुम्ही उघडतील ना तर हे सगळे मिळतील तुम्हाला इकडे, ठीक आहे. आणि आय होप की तुम्ही नोटबुकमध्ये लिहून राहिले सगळं, ठीक आहे. नेटफ्लिक्स सारखं नाही बघून राहिले, ठीक आहे. असं माझा होप आहे अशी, ठीक आहे. सो एच इक्वल टू टू पाय एच कट इकडे टाकाल तर टू पाय एच कट बाय लॅम्बडा, आणि एच कट टू पाय बाय लॅम्बडाच्या व्हॅल्यू काय येईल मग, केच्या बरोबर येईल, ठीक आहे. कारण की तुम्हाला हे सगळं पेपर वनमध्ये डिटेलमध्ये येणार आहे हे सगळ्या गोष्टी, ठीक आहे. सो एच कट के येतील मग पी पी वेक्टर म्हणजे एच कट के वेक्टर येईल, ठीक आहे. तर हा फॉर्म्युलाचा ड्रॉबॅक असा आहे, पी इक्वल टू एच बाय लॅम्बडा, पी इक्वल टू एच बाय लॅम्बडा हा फॉर्म्युलाचा ड्रॉबॅक असा आहे की तुम्ही या फॉर्म्युलाला, ठीक आहे, पी इक्वल टू एच बाय लॅम्बडा हा फॉर्म्युलाचा ड्रॉबॅक असा आहे की या फॉर्म्युलाला तुम्ही नेहमी एन कॅप वेक्टर लावावा लागेल. पीच्या डायरेक्शन पीची डायरेक्शन म्हणजे मोमेंटमची डायरेक्शन दाखवण्याकरिता नेहमी एन कॅप वेक्टर लागेल तुम्हाला, ठीक आहे. पण एन कॅप वेक्टर तर नेहमीची नाही आहे आपला, ठीक आहे. आपल्याला काय पाहिजे, एक कन्व्हिनियंट फॉर्म्युला पाहिजे, ठीक आहे. तर कन्व्हिनियंट सोयीचं फॉर्म्युला जर पाहिजे असेल तर पी इक्वल टू एच कट के हा सोयीचा फॉर्म्युला आहे, ठीक आहे ना. सो म्हणून या फॉर्म्युलाला आपल्याला लक्षात ठेवायचं आहे, ठीक आहे. आणि के काय आहे इकडे, टू पाय बाय लॅम्बडा आहे, टू पाय बाय लॅम्बडा एन कॅप आहे, म्हणजे हा काय आहे, वेव वेक्टर आहे, ठीक आहे. हे सगळ्या गोष्टी तुम्हाला पेपर वनमध्ये येतील. आता हे सगळ्या गोष्टी मी इकडे पण एक्सप्लेन करेन आणि तिकडे पण करेन तर हा डुप्लिकेशन ऑफ इफर्ट होईल, ठीक आहे ना. ठीक आहे, तर डुप्लिकेशन ऑफ इकॉर्ड करू नका मला, ठीक आहे. ठीक आहे, तर हे सगळं झालं. आणि एनर्जी ऑफ अ हार्मोनिक ऑसिलेटर तुम्हाला माहीत आहे, ठीक आहे. पेपर वनमध्ये तुम्ही शिकाल की हार्मोनिक ऑसिलेटर काय असते, ठीक आहे. आणि ब्लॅक बॉडी रेडिएशनचा जर तुम्ही बघाल पूर्ण लिटरेचर तर तिकडे हा गोष्ट लिहिलेली आहे की ब्लॅक बॉडी जी आहे क्वांटाच्या रूपमध्ये एनर्जीला इमिट करते, ठीक आहे. क्वांटा म्हणायला पाहिजे, सिंग्युलर इज क्वांटा बेसिकली, ठीक आहे. तर क्वांटाच्या रूपमध्ये ब्लॅक बॉडी रेडिएशन एमिट करते, आणि हार्मोनिक ऑसिलेटर्स असतात ब्लॅक बॉडीमध्ये, ठीक आहे.
ठीक आहे, तर क्वांटम ऑफ एनर्जी एच म्यू आहे आणि इकडे एनच्या व्हॅल्यू एन इक्वल टू 0, 1, 2, 3 अशा प्रकारे आपल्याला घ्यायच्या असतात. ठीक आहे, आणि इंटिग्रल व्हॅल्यू लिहायचं एक्झाममध्ये, होल नंबर नाही लिहायचं. ठीक आहे, प्युअर मॅथ्सच्या मते काय आहे, नॅचरल नंबर म्हणजे 1, 2, 3, 4 असे येतात, इंटीजर म्हणजे निगेटिव्ह, पॉझिटिव्ह आणि 0 येते, आणि होल नंबर म्हणजे 0, 1, 2, 3, 4 असे येतात. ठीक आहे, तर ही तर प्युअर मॅथ्सची, मॅथ्स ऑप्शनलच्या लोकांना ही गोष्ट माहीत असायला पाहिजे. ठीक आहे, पण आपण तर फिजिक्स ऑप्शनलवाले आहो ना, तर आपल्याला काय पाहिजे, आपल्याला फक्त इंटिग्रल मल्टिपल लिहायचं आहे तिकडे. आपल्याला याच्यात नाही जायचं आहे की हे इंटिजर आहेत की नाही, हे होल नंबर आहे बरोबर आहे, हे होल नंबर आहेत, हे इंटिजर नाही आहे, कारण की इंटिजरमध्ये निगेटिव्ह नंबर्स पण येतात. ठीक आहे ना, पण आपल्याला इकडे या गोष्टींमध्ये जायचं नाही आहे. ठीक आहे, आपल्याला इंटिग्रल मल्टिपल लिहायचं आहे. ठीक आहे, कारण की होल नंबर मल्टिपल लिहाल तर तो एम एस सी इन फिजिक्स माणूस असेल जो तुमचा पेपर चेक करणार आहे, त्याला मॅथ्सची काही गंध नसेल. ठीक आहे ना, माझ्यासारखा नसेल तो, की तिन्ही सब्जेक्टचं नॉलेज घेऊन बसला आहे. ठीक आहे, तर ही गोष्ट लक्षात ठेवा. ठीक आहे, ही चूक करू नका एक्झाममध्ये की होल नंबर मल्टिपल लिहिला तिकडे, इंटिग्रल मल्टिपल लिहा. ओके, सो इकडे एनच्या व्हॅल्यू 4.3 एच म्यू असं तुम्ही नाही, अशी एनर्जीच पॉसिबल नाही आहे की 4.3 एच म्यू एनर्जी झाली, 4.1 एच म्यू झाली, 1.1 एच म्यू झाली, अशी एनर्जी पॉसिबलच नाही आहे अकॉर्डिंग टू मॅक्स प्लँक. मॅक्स प्लँकनी म्हटलं होतं की एन इक्वल टू 0, 1, 2, 3 अशा व्हॅल्यूज तुम्ही इकडे टाकू शकता. ठीक आहे, सो एनर्जी ऑफ अ हार्मोनिक ऑसिलेटरचा हा फॉर्म्युला मॅक्स प्लँकनी दिला होता. ठीक आहे, पण मॉडर्न फिजिक्सच्या मते काय आहे, मॉडर्न फिजिक्सच्या मते जी एनर्जी आहे ती एन एच म्यूच्या फॉर्ममध्ये नसते, ही तर ओल्ड क्वांटम थेअरी झाली. मॉडर्न क्वांटम थेअरी म्हणते की एन प्लस हाफ एच म्यू म्हणजे हाफ इंटिग्रल मल्टिपल्स असतात हे. ओके, हाफ इंटिग्रल मल्टिपल्स असतात, वन एन प्लस हाफ एच म्यूच्या रूपात असतात हे, यांची एनर्जी एन एच म्यूच्या रूपात नसतात. ठीक आहे, सो एन इक्वल टू 0, 1, 2, 3 इकडे टाकाल तर काय येईल, हाफ एच म्यू येईल, मग 1.5 एच म्यू येईल, मग 2.5 एच म्यू येईल. ठीक आहे सर, तर मॉडर्न क्वांटम फिजिक्सच्या मते एन प्लस हाफ एच म्यू इज द पॉसिबल व्हॅल्यूज. ओके, नॉट एन एच म्यू. ठीक आहे, सो एनर्जी इज एमिटेड एंड ऍब्सॉर्ब इन क्वांटा बाय ब्लॅक बॉडी, दिस इज द कन्क्लुजन विच वी कॅन ड्रॉ फ्रॉम हिअर. ओके, सो झाले तुमचे तिन्ही लँग्वेजेस. ठीक आहे, सो आय विल एंड द क्लास हिअर, सी यू इन द नेक्स्ट क्लास. ओके, सो ऑल वर्जन्स आर ओवर नाव. ओके, ऑल द 3 टाईप ऑफ स्टुडंट्स डिमांड आर ओवर. ओके, सो थँक्यू व्हेरी मच. जय हिंद, जय भारत, अँड कीप वॉचिंग, कीप लर्निंग.